हेलो बच्चों, सीबीएस क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज हम एक नई कहानी को सीखने वाले हैं। क्या आप लोग तैयार हैं? यस। चमकी, क्या तुम तैयार हो? हाँ, मैं तैयार हूँ। तो चलिए आज हम एक नई कहानी को बाइबल में से सीखते हैं। जैसे कि आपने पिछले सप्ताह सीखा कि परमेश्वर ने अब्राहम और सारा को एक पुत्र दिया था। उन्हें परमेश्वर ने आशीष दी थी। क्या आप उसका नाम जानते हैं? हाँ, मुझे पता है। उसका नाम इसहाक था। जी हाँ, उसका नाम इसहाक था। क्या आपको इसहाक नाम का अर्थ मालूम है? हंसी। बिल्कुल सही कहा। इसहाक नाम का अर्थ होता है हंसी। इसहाक अब्राहम का पुत्र था और हमारी बाइबल हमें बताती है कि जब इसहाक 40 वर्ष का हुआ तब उसने एक लड़की से विवाह कर लिया जिसका नाम रिबका था। रिबका था। हाँ, इसहाक ने रिबका से विवाह कर लिया और वे दोनों आनंदित थे, सुखी थे, लेकिन उनके जीवन में एक कमी थी। क्या चमकी? कौन सी कमी थी? उनके जीवन में एक कमी ये थी कि उन्हें कोई भी संतान नहीं थी। ओह। उनके पास कोई बच्चा नहीं था। इसीलिए इसहाक ने परमेश्वर से प्रार्थना की कि वो उन्हें एक संतान दे। क्या चमकी, तुम्हें लगता है परमेश्वर ने उसकी प्रार्थना का उत्तर दिया होगा? हाँ, परमेश्वर हमारी प्रार्थना को सुनता है और उसका उत्तर भी देता है। बिल्कुल सही कहा। परमेश्वर हमारी प्रार्थनाओं को सुनते हैं और उसका उत्तर भी देते हैं। और यहाँ पर परमेश्वर ने इसहाक की प्रार्थना को सुना और इसहाक और रिबका को परमेश्वर ने संतान दी। कितनी अद्भुत बात है ना कि परमेश्वर ने उनकी प्रार्थना को सुन लिया। हाँ, ये तो बहुत ही अद्भुत बात है। हाँ, लेकिन एक दिलचस्प बात मैं आपको बताना चाहता हूँ कि परमेश्वर ने उन्हें एक बच्चा नहीं दिया, लेकिन उन्हें 2 जुड़वे बच्चे हुए। ओह वाह, ट्विंस। यस, परमेश्वर ने उन्हें ट्विंस दिए और परमेश्वर ने उन्हें उनके मांगने से भी ज्यादा आशीष दी, उन्हें दुगनी आशीष दी। और परमेश्वर ने उन्हें 2 पुत्र दिए। एक का नाम एसाव था और दूसरे का नाम याकूब था। क्या नाम था चमकी? एसाव और याकूब। हाँ, परमेश्वर ने उन्हें दुगनी आशीष दी। उन 2 पुत्रों को उन्होंने पाला पोसा। और मैं आपको एक बात बताऊं, इसहाक और उसका परिवार कनान देश में रहते थे। कहाँ रहते थे चमकी? कनान देश में। वे कनान देश में रहते थे, लेकिन वहां पर खाने के लिए कोई भोजन वस्तु नहीं रही। वहां पर फसल उगना बंद हो गई। बड़ा अकाल वहां पर पड़ा। ओह, तो उनके पास तो खाने के लिए कुछ भी नहीं होगा ना? हाँ, उनके पूरे देश में खाने के लिए कुछ भी नहीं था। लेकिन इसहाक ने यह सुना था कि मिस्र देश में बहुत भोजन है। मिस्र में जाने का निर्णय उसने लिया। उसने सोचा कि मैं मिस्र में जाकर भोजन ले आऊंगा। लेकिन एक महत्वपूर्ण बात वहां पर होती है कि परमेश्वर उससे कहते कि तू मिस्र में मत जा, तू यहाँ ठहरा रह और मैं तेरी देखभाल करूंगा। तो क्या परमेश्वर के कहे अनुसार इसहाक ने किया? यस, उसने वैसा ही किया। उसने परमेश्वर के वचन पर विश्वास रखकर परमेश्वर की आज्ञा का पालन किया और वो वही कनान में ठहरा रहा। भले ही वहां पर कोई फसल उग नहीं रही थी, किसी के पास खाने को भोजन भी नहीं था, अकाल पड़ा था, फिर भी इसहाक ने परमेश्वर के वचन पर भरोसा रखा और उसने अपने खेतों में बीज बोने की शुरुआत कर दी। फिर क्या हुआ? फिर परमेश्वर ने उसे आशीष दी और उसकी फसलों को बढ़ाया।
जब समय आया कि वो अपनी फसलों को काटे, तब उसने जितना बोया था उससे भी 100 गुना अधिक परमेश्वर ने उसे आशीष दी। हाँ, हमारा परमेश्वर हमें दुगनी आशीष देता है। हाँ, जब हम परमेश्वर के वचन पर विश्वास करके कदम उठाते हैं, तब परमेश्वर हमें आशीष देता है, चाहे परिस्थिति कैसी भी क्यों ना हो। और यहाँ हम देखते हैं कि परमेश्वर ने इसहाक को आशीषित किया। उसका कारण ये था कि उसने परमेश्वर के वचन पर भरोसा रखा और मुश्किल परिस्थिति में भी वो विश्वास से पीछे नहीं हटा। बच्चों, क्या आपको ये कहानी समझ आई? हाँ, मुझे समझ में आई। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये कहानी हमेशा याद रहेंगी। मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि परमेश्वर आप में से हर एक से प्रेम करते हैं और परमेश्वर चाहते हैं कि जैसे उन्होंने इसहाक को आशीष दिया, वैसे ही परमेश्वर हमें भी आशीषित करना चाहते हैं। परमेश्वर चाहते हैं कि हम उनके वचन को पढ़ें और उस पर भरोसा रखें, चाहे हमारी परिस्थिति कितनी भी मुश्किल क्यों ना हो। चमकी, क्या तुम आज से परमेश्वर के वचन पर विश्वास रखोगी? हाँ, मैं परमेश्वर के वचन पर विश्वास करूंगी। हाँ, हमें हर परिस्थिति में परमेश्वर के वचन पर विश्वास करना चाहिए, क्योंकि परमेश्वर हमारी देखभाल करने के योग्य है, हमारी देखभाल करने में वो समर्थ है। जैसे उसने इसहाक को आशीष दी और उसकी देखभाल की, परमेश्वर ने अकाल में भी उसके लिए, उसके परिवार के लिए और उसके सारे जानवरों के लिए बहुत भोजन दिया और उनकी देखभाल की। इसलिए आइए हम परमेश्वर को धन्यवाद दें कि वो हमारी भी देखभाल करना चाहते हैं, हमारी भी परवाह परमेश्वर करते हैं। आइए हम अपनी आंखों को बंद करें और हम परमेश्वर पिता का धन्यवाद करें कि वो बहुत ही अद्भुत है। आइए प्रियो, हम परमेश्वर से प्रार्थना करें। हे स्वर्गीय पिता, हम आपकी स्तुति करते हैं, आपको धन्यवाद देते हैं कि आपने इसहाक की देखभाल की, उसे आशीषित किया। वैसे ही आप हमें भी आशीषित करना चाहते हैं, हमारी भी देखभाल करना चाहते हैं। हम आपसे प्रार्थना करते हैं कि आप हमारी मदद करें कि हम हर परिस्थिति में आपके वचन पर विश्वास रख सके और आपकी आज्ञा का पालन कर सके। हम आपके प्रेम के लिए, आपकी दया के लिए धन्यवाद करते हैं। हमारा जीवन आपके हाथों में हम सौंपते हैं, प्रभु यीशु मसीह के नाम में, आमीन। आमीन। आशा करता हूँ कि आपको ये कहानी पसंद आई होगी। अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगले सप्ताह हम एक नई कहानी के साथ फिर से मिलेंगे। तब तक परमेश्वर आपको आशीष दे। गॉड ब्लेस यू। थैंक यू। बाय। बाय।